ओडिया हेल्थ टिप्स रे आपणଙ୍କୁ स्वागत। आज मु आपणଙ୍କୁ बतेइबी थंडा सर्दी और काश को दूर करिबार घरोई उपचार विषय रे। थंडा सर्दी और काश एक साधारण समस्या। साधारणतः ऋतु परिवर्तन हेउथिबा समय रे अधिकांश लोकों को थंडा और सर्दी होई जाई थाए। छोट छुआ को थंडा सर्दी हेले माँ माने बहुत हैरान होई थांती। थंडा सर्दी और ज्वर साधारणतः भाइरस द्वारा होई थाए, किंतु जदि यहाकू अणदेखा करा जाए तेबे आगकू यह गंभीर रोग जेपरिकी न्यूमोनिया, टाइफॉइड एवं आज्मा रोगर रूप नहीं थाए। टिकिए थंडा काश हेले आमे बजाररू आंटीबायोटिक नहेले पारासीटामल औषध आनिकी खाई देई थाओ। एमिति करिबा आदौ उचित नुहे। साधारण थंडा सर्दी एवं काश पाई घरोई उपाय अवलंबन कले स्थायी उपचार मिली थाए। भिडियोटी आरंभ करिबा पूर्वरु आपणको अनुरोध भिडियोटी को लाइक करिवे एवं सांगमानंक सहित शेयर मध्य करिवे। तेबे चलंतु जानिबा थंडा एवं सर्दीर घरोई उपचार विषय रे। प्रथमटी हेला अदा, तुलसी पत्र एवं महुर काढ़ा। जदि आपणको थंडा हेबा जोगु मुंड भारी लागु थाए एवं तंटीरे खसखस हेउथाए एवं अल्प अल्प काश हेबा सहित कफ मध्य बाहरु थाए, तेबे आपण एही उपाय रे काढ़ा तैयारी करी यार सेवन करंतु। प्रथमे 2 कप पानी नहीं ताकू भलसे फुटांतु। तापरे एथिरे 10टी तुलसी पत्र पकांतु एवं गोटे छोटा चामच रे अदा रसर पेस्ट पकांतु। आपण अदा को पथुरी रे छेंचिकी पकेइबे। एही पानी को सेते बेले जाए फुटांतु जेमिति पानी 1 कप होई जिवो। तापरे एहाकू छाणीकी बाहर करंतु एवं 2 चामच महू मिसांतु। एही मिश्रणर सेवन आपण सकाळे करिवे। एहा उषुम थिबा समय रे चाहा पीला भली करिवे। एहार सेवन करिबार अति कम रे 30 मिनिट परे खाद्य खाइबे। एहा आपणक तंटीरू कफ बाहर करिबा सहित शरीरर थंडा को खूब शीघ्र ठीक करी देई थाए। द्वितीयटी हेला हळदी क्षीरर सेवन। जदि छोट छुआ को बारंबार थंडा सर्दी एवं काश हेउथाए तेबे तांको पाई हळदी क्षीर मिश्रण तैयारी करी यार सेवन करांतु। एहा सुआदिया लागि थाए, तेणु छोट पिला माने खुशी रे पी देई थांती। हळदी रे एंटीवायरल एवं एंटीबैक्टीरियल गुण रही थाए, तेणु यह भाइरस एवं बैक्टीरिया उपरे शीघ्र प्रभाव देखाई थाए। हळदी क्षीरर सेवन बड़ लोक माने मध्य करि पारिबे। एहाकू बनैबा पाई प्रथमे 1.5 ग्लास क्षीर नियंतु। सेथिरे 1 चमच हळदी मिसाई एहाकू 15 मिनिट जाए फुटांतु। उषुम हेला परे एहार सेवन करंतु। एहा पीबार 1 घंटा भितरे आराम लागि थाए। तृतीयटी हेला अदा चाहार सेवन। जदि आपणक शरीर रे सबुबेले थंडा रहु थाए एवं अल्प अल्प दिन व्यवधान रे थंडा सर्दी हेबा सहित छिंक मध्य हेउ थाए, तेबे आपणको अदा चाहार सेवन करिबा निहाती दरकार। एहार सेवन आपण संध्या रे करि पारिबे। प्रथमे 1.5 कप पानी नहीं सेथिरे 1 इंच अदा को पथुरी रे छेंचिकी पकांतु। एही पानी को 10 मिनिट जाए फुटांतु। तापरे एथिरे चाहापति, गोटे तेजपत्र, टिकिए मात्र लुण एवं 2टा लवंग पकांतु। 5 मिनिट फुटिला परे एहाकू छाणी कप रे बाहर करंतु। स्वाद पाई आपण एथिरे लेंबू रस मध्य पकाई पारंती। एही चाहार सेवन 15 दिन जाए करंतु। यह शरीरर रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाई थाए एवं थंडा सर्दी आपण को शीघ्र अटैक करी पारी न थाए। चतुर्थटी हेला रसुणर सेवन। रसुण रे आलिसिन नामक एक पदार्थ रही थाए, जहा भाइरस, बैक्टीरिया एवं फंजाई को नष्ट करी देई थाए। तेणु यार सेवन कले यह थंडा और सर्दी रे लाभ पहुंचाई थाए। शरीर रे अधिक थंडा रही थिले राति रे सोईबा पूर्वरु 5 कोला रसुण को घी रे फ्राई करंतु। तापरे यार सेवन करंतु। राति रे यार सेवन कले राति रे हेउथिबा काशरु मुक्ति मिली थाए। अत्याधिक थंडा होइथिले यार सेवन करिवे, कारण रसुण गरम प्रकृतिर होइथाए। अधिक सेवन कले पेट खराब हेबार संभावना थाए। ए समस्त प्रकार घरोई उपाय आपण छोट पिलांक पाई मध्य करि पारिबे, किंतु यार मात्रा कम करिवे। अर्थात वयस्क लोकंक ठारे 1 कप देउथिबा बेले छोट छुआंक क्षेत्र रे हाफ कप देबे। एहा थिला थंडा सर्दी और काशर घरोई उपचार। धन्यवाद।